स्वागत है दोस्तों आपका बाबा आयुर्वेदा में, जिसमें आपको आयुर्वेद से जुड़ी सभी जानकारियां बतलाई जाती हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे छोटी कटेरी की पहचान, गुण और फायदों के बारे में। छोटी कटेरी को कंटकारी, भटकटैया, रींगणी व कटीला के नाम से भी जाना जाता है। आपकी भाषा में क्या कहते हैं कृपया कमेंट करके जरूर बताएं। छोटी कटेरी का छुप होता है जो कि जमीन पर चारों तरफ फैला रहता है। इसकी सबसे बड़ी पहचान इसके कांटे हैं जो कि इसके संपूर्ण पौधे पर नजर आते हैं। इसके फूल बैंगन के फूल की तरह बैंगनी रंग के, जिसमें पीली केसर होती है। आयुर्वेदिक मत से यह एक गर्म प्रकृति का पौधा है जो कि तमाम कफ रोगों में अत्यंत लाभकारी है। इसके साथ ही यह पाचन क्रिया को दुरुस्त करने वाली, हृदय रोग का नाश करने वाली, पेट के कीड़े साफ करने वाली और प्रमेह को दूर करने वाली होती है। बात करें छोटी कटेरी के उपयोग की, तो इसके फलों के काढ़े में 2 ग्राम सेकी हुई हींग और 2 ग्राम सेंधा नमक डालकर पीने से भयंकर दमा भी बैठ जाता है। शायद अपने इसी चमत्कारिक प्रभाव के कारण यह औषधि कफ रोगों में अपना एक अलग ही प्रभावशाली स्थान रखती है। बच्चों की खांसी के अंदर इस कटेरी के फूलों के बीच की पीली केसर के चूर्ण को 1 से 2 ग्राम तक की मात्रा में शहद मिलाकर चटाने से बच्चों की 5 प्रकार की खांसी मिटती है। कटेरी की जड़, छाल, पत्ते और फल मतलब पंचांग को लेकर पानी में सिर्फ 1 ही उबाल दे और उस पानी से कुल्ला करे। दिन में 3 से 4 बार कुल्ला करने से दांत दर्द की समस्या नष्ट होगी, साथ में दांतों की अन्य व्याधियां भी नष्ट हो जाएगी। आंखों के दर्द में कटेरी के पत्तों को पीसकर उनकी लुगदी आंखों पर बांधने से आंखों के दर्द में पहली बार से ही आराम होने लग जाता है। पेशाब की रुकावट, बूंद बूंद करके पेशाब आना या जलन होना, ऐसी स्थिति में कटेरी के पंचांग का सवरस 2 छोटी चम्मच से 3 चम्मच तक 2 गनी लस्सी के साथ मिलाकर छानकर तुरंत पिए और पेशाब की रुकावट में तुरंत असर देखे। इनके अलावा जिन महिलाओं के स्तन कम उम्र में ही ढीले पड़ गए हैं, उन महिलाओं को कटेरी की जड़ और अनार की जड़ को पीसकर स्तनों पर लेप करना चाहिए। बाकी सप्ताह के अंदर अंदर चमत्कार वह स्वयं देख सकती है। अगर आप घर में पौधे लगाने का शौक रखते हैं या आपके पास खाली जमीन उपलब्ध है, तो मेरा यही कहना है कि आप इस छोटी कटेरी के पौधे को घर पर जरूर लगाएं, जो कि देखने में भी सुंदर लगता है। अगर आपके पास पौधा उपलब्ध नहीं है तो खरीदने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को अभी लाइक करें और शेयर करें। जय हिंद, जय आयुर्वेद दोस्तों।